225 pounds you guys have to pay. And agar yahan pe you guys have a student Oyster card, then the cost comes down to 157 pounds. एक महीने का बस पास अगर हम बनवाए, इट इज गोइंग टू चार्ज अस 95 pounds. अगर आप स्टूडेंट ओयस्टर यूज कर रहे हो, यू जस्ट हैव टू पे 66 pounds. तो यू आर सेविंग 30 pounds. एंड बिलीव मी गाइज, द डिफरेंस ऑफ 30 pounds इज समथिंग दैट यू गाइज आर गोइंग टू स्पेंड वेन यू आर गोइंग फॉर 15 days की ग्रोसरी. लाइक 15 days की पूरी ग्रोसरी आप खरीद लेते हो. How to apply for a student Oyster card? What's the difference between a normal Oyster card and a student Oyster card? Welcome back guys, my name is Manpreet Singh. This is a normal Oyster card and this is a student Oyster card. Today in this video, we are going to talk each and everything about these Oyster cards, including how you guys are going to apply it, how much do you guys are going to pay for it to buy these Oyster cards. If you don't want to opt for these Oyster cards, what other options do you have? And also, what discount does this student Oyster card offers instead of this Oyster card? At the end of the video, I will be going to a booking station and compare the rates that this student Oyster card is offering over this Oyster card. In return, I just want you guys to subscribe to my channel, because what's up UK is all about what's happening in the UK that may be a student's concern. If you have any personal doubt, the Instagram link is in my description. You can go follow and we can have a good Q&A chat over there. Before starting the video guys, this is the normal Oyster card that you're gonna get in London. If you're not a student, you get something to read here. This is the student Oyster card. You can see my name and my picture that my university has confirmed TFL before, you know, approving it. And at the back, again, I'm going to hide the number and I think we get the same thing to read. So guys, now the first question, why do you need these Oyster cards? So guys, agar aap London mein reh rahe ho and aapko travel karna hai, so these Oyster cards are going to be life saving. Kyunki agar aapke paas Oyster card nahi rahenge, then the cheapest form of transport in the London, that is the bread bus, the tubes, overground, underground, aap unme nahi chad sakte until unless you have a debit card, jisme ki you have a contactless paying feature. And the other form of transport, jaise ki Uber ho gayi, the normal London taxi, it is very, very expensive. Like it can charge you 65 pounds just for a 10 to 15 minutes drive in the London. So just because of this thing, having an Oyster card in the London is very mandatory. And if you are a student, international student especially, you should have a student Oyster card. And later in the video, I'm going to tell you how to apply it. Guys, this video is brought to you by Amber Student. Amber Student ek aisi website hai jiski help se ek international student apne home country se baith ke apni accommodation book kar sakta hai. No matter where your university is, chahe wo Coventry mein ho, chahe wo Birmingham mein ho, London, Sheffield, kahin pe bhi ho, aap apni एकोमोडेशन यूनिवर्सिटी के पास बुक कर सकते हो. वाइल बुकिंग एकोमोडेशन आप फिल्टर्स भी सेट आउट कर सकते हो, जैसे कि सिंगल एकोमोडेशन चाहिए या आप लोगों के साथ शेयर करना चाहते हो. आपको 3 months के लिए बुक करनी है, 6 months के लिए बुक करनी है, 12 months के लिए एकोमोडेशन बुक करनी है, तो इतने सारे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं. एंड द बेस्ट थिंग अबाउट दिस वेबसाइट, आपके साथ कोई फ्रॉड नहीं होता, क्योंकि जब स्टूडेंट्स जनरली बुक करते हैं अपनी एकोमोडेशन, उनको एडवांस में बुक करनी पड़ती है. तो यहाँ पे एम्बर स्टूडेंट फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है कि हाँ, आपका सारा पेपर वर्क, जितना भी कॉन्ट्रैक्ट होगा, लीगली होगा, एंड जो भी आप एडवांस, जितने भी आप रेंट इन फ्यूचर पे करोगे, उसको आपकी प्रॉपर रिसीप्ट दी जाएगी. सो गाइस, एम्बर स्टूडेंट का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है. आपको, आपके दोस्त, रिलेटिव, किसी को भी अगर एकोमोडेशन में प्रॉब्लम आ रही है, तो एम्बर स्टूडेंट इज समथिंग दैट यू शुड चेक आउट. नाउ हाउ मच डू यू नीड टू पे फॉर दिस नॉर्मल Oyster कार्ड? गाइस, ये जो आपको कार्ड है, ये आपको कहीं से भी मिल जाएगा. आप कोई भी हाई स्ट्रीट पे जाओ, कोई भी एक ऐसे स्टोर पे जाओ जहाँ पे बाहर लिखा रहेगा Oyster कार्ड मिलता है, आप वहाँ पे जाके शॉपकीपर को बोलोगे कि मेरे को Oyster कार्ड चाहिए. यू हैव टू पे 7 pounds फॉर दैट. 7 pounds देकर आप उसमें जितना मर्जी बैलेंस डाल सकते हो. मैं आपको रिकमेंड करता हूँ फॉर जस्ट यू नो इनिशियल डेज पुट 20 pounds एंड बाकी 7 pounds. सो 27 pounds इट्स इनफ फॉर यू गाइज. फॉर द स्टूडेंट Oyster कार्ड यू हैव टू पे 20 pounds. इज देयर एनी क्राइटेरिया? यस, देयर इज अ क्राइटेरिया. नंबर वन, यू गाइज नीड टू बी फुल्ली एनरोल्ड इन अ फुल टाइम और अ पार्ट टाइम कोर्स. नंबर टू, आपके पास एक स्टूडेंट आईडी होनी चाहिए जो कि आपको ऑब्वियसली कॉलेज प्रोवाइड कर ही देगा. तीसरी चीज आ जाती है, एक एक्टिव ईमेल एड्रेस. नंबर फोर, आपके घर का एड्रेस. एंड नंबर फाइव, एक डिजिटल फोटो जो कि आपके यू नो यहाँ पे आपके Oyster कार्ड पे दे विल बी प्रिंटिंग इट. सो गाइज, ये सब इन डिटेल मैं आपको अपने डेस्कटॉप खोल के दिखाता हूँ कि कौन सी साइट पे जाके यू गाइज हैव टू ओपन. सो लेट्स जस्ट गो बैक होम. सो गाइज, सबसे पहले गूगल में आपको जाके टाइप करना है स्टूडेंट Oyster कार्ड. एंड ये टैप करने के बाद आपको ट्रांसपोर्ट फॉर लंडन, फर्स्ट वेबसाइट जो आपको दिखेगी, ऑफिशियल ट्रांसपोर्ट फॉर लंडन की वेबसाइट, वहां पे जाके क्लिक करना है. एंड दिस इज द एग्जैक्ट ट्रांसपोर्ट फॉर लंडन साइट फॉर 18+ स्टूडेंट Oyster फोटो कार्ड. आपको 18+ स्टूडेंट Oyster फोटो कार्ड अप्लाई करना है. आई फील जितने व्यूज हैं वो सारे
18 प्लस है। अभी यहाँ पे बेनिफिट्स वगैरह मैंने आपको बता दिए, एक्सपायरी डेट एक साल तक वैलिड रहता है। आपको नीचे जाकर बेनिफिट्स वगैरह पढ़ने हैं तो आप पढ़ सकते हो, बट मैंने सारा पढ़ के आपको बता दिया है क्या क्राइटेरिया वगैरह है। ऊपर आके यहाँ पे हाउ टू अप्लाई पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद गाइस चेक योर एप्लीकेशन स्टेटस, यहाँ पे आपको साइन इन करना पड़ेगा। अब साइन इन करने के लिए सबसे पहले आपको बनाना पड़ेगा अकाउंट। यहाँ पे मेरा ऑलरेडी एक अकाउंट बना पड़ा है तो मैं उसको लॉग इन कर लेता हूँ, बट यहाँ पे आपको नीचे आके क्रिएट एन ओएस्टर फोटो कार्ड अकाउंट बनाना है। मेरा ऑलरेडी बना हुआ है। आपको अपना नाम, एड्रेस, घर का फोन नंबर वगैरह वो आपको डालना पड़ेगा, तो आप वो डाल देना, मैं अपने पे लॉगिन करके आपको दिखा देता हूँ। तो गाइज यहाँ पे लॉगिन करने के बाद कुछ ऐसा पेज खुलता है जहाँ पे दिखा रहा है कि ऑलरेडी मेरे पास एक ओएस्टर कार्ड है, इसका कार्ड नंबर मैंने हाइड कर दिया है। आपको एक्सपायरी डेट दिख रही है 31st of August 2024, एक साल तक वैलिड है। इस वक्त इसका स्टेटस एक्टिव है, मैं इसको यूज कर सकता हूँ। बाकी नीचे अगर आप इसको रिचार्ज करवाना चाहते हो तो उसके ऑप्शंस आ जाते हैं। आपको ये चीज नहीं शो करेगी क्योंकि आपने ऑलरेडी अप्लाई नहीं कर रखा है, तो इसके ऊपर अप्लाई फॉर अ कार्ड का ऑप्शन आ रहा है, उस पे हम टैप करेंगे। गाइस इसके बाद के जो स्टेप्स हैं वो काफी ज्यादा इजी हैं, इसलिए मैंने आपको नहीं शो किया है। नंबर वन, आपको अपनी यूनिवर्सिटी का नाम पूछा जाएगा, वो आपको पुट करना है। नंबर टू, आपका जो स्टूडेंट आईडी है वो आपको शेयर करनी पड़ेगी। इसके बाद £20 यू गाइस हैव टू पे फ्रॉम योर डेबिट और क्रेडिट कार्ड। ये तीन चीज करने के बाद आपकी जो एप्लीकेशन है आपकी यूनिवर्सिटी अप्रूव करेगी एंड उसके बाद TFL को भेजेगी, जिसके 15-20 days बाद आपने जो एड्रेस दिया था उस एड्रेस पे आपका स्टूडेंट ओएस्टर कार्ड डिलीवर्ड हो जाएगा। उस पे आप रिचार्ज करवा के एंड देन यू गाइस कैन यूज इट। आई होप गाइस आपको पता चल गया है कि स्टूडेंट ओएस्टर कार्ड को कैसे अप्लाई करना है। अभी चलते हैं फिर से बाहर, यहाँ पे नजदीक एक मेट्रो स्टेशन है, वहां पे जाके रेट्स कंपेयर करते हैं बसेस के रेट्स। हम एक्चुअली पास बनवाएंगे अभी, क्योंकि वहां पे मतलब प्रॉपर आपको पता चल जाएगा, पर डे बेसिस पे इट्स वेरी डिफिकल्ट। तो मंथली पास हम बनाने वाले हैं, पहले बसेस का फिर उसके बाद ट्यूब्स का। तो देखते हैं नॉर्मल ओएस्टर पे बस पास मंथली कितना बनता है एंड फिर ट्यूब का पास मंथली कितना बनता है नॉर्मल ओएस्टर पे, एंड उसके बाद स्टूडेंट ओएस्टर लगा के सेम चीजें, वन मंथ का बस पास एंड वन मंथ का यू नो द ट्यूब पास बनवा के वी गाइज विल कंपेयर द रेट्स। इट्स गोइंग टू गेट इंटरेस्टिंग, लेट्स गो। ओके गाइज, सो हम अभी आ गए हैं टिकट मशीन पे, लेट्स जस्ट टैप इट एंड राइट नाउ बैलेंस £0 है। बनवाते हैं इसके पास, चेक करते हैं पहले ट्रैवल कार्ड एक महीने का। माय यूनिवर्सिटी इज ईस्ट लंदन, तो zone 1-4 बनवाते हैं, स्टार्ट करते हैं फ्रॉम टुमारो। ओके सो दे आर चार्जिंग मी £157, यू कैन सी ऑल द डिटेल्स। अब चेक करते हैं, अभी चेक करते हैं बसेस के लिए, ये भी एक महीने स्टार्टिंग फ्रॉम टुमारो। 1166.50 pounds। ऑल राइट सो गाइस फॉर नॉर्मल ओएस्टर कार्ड चेक कर लेते हैं, इसको टैप करते हैं, न्यू सी ट्रैवल कार्ड एक महीने का। We are just back from the tube station guys and on the screen आपने फर्क देखा, मैंने ओएस्टर और स्टूडेंट ओएस्टर दोनों को सेम क्राइटेरिया बस पास फॉर वन मंथ ऐसे यूज किया एंड आपने रेट्स देख लिए हैं। मैं फिर भी एक बार और रिपीट कर देता हूँ। पहले हम बात कर लेते हैं नॉर्मल ओएस्टर, एक महीने का बस पास अगर हम बनवाए इट इज गोइंग टू चार्ज अस £95। अगर आप स्टूडेंट ओएस्टर यूज कर रहे हो यू जस्ट हैव टू पे £66, तो यू आर सेविंग £30 एंड बिलीव मी गाइज द डिफरेंस ऑफ £30 इज समथिंग दैट यू गाइज आर गोइंग टू स्पेंड वेन यू आर गोइंग फॉर 15 days की ग्रोसरी, लाइक 15 days की पूरी ग्रोसरी आप खरीद लेते हो। इसके बाद ट्यूब के पास अगर बनवाना चाहते हो सेम zone 1 से zone 4 के बीच में एक महीने की वैलिडिटी £225 you guys have to pay, and अगर यहाँ पे you guys have a student Oyster card, then the cost comes down to £157. All right guys, so this was all about the video. आपको वीडियो कैसी लगी लाइक करके बता देना, अगर अभी भी कोई डाउट है आपको आप पूछ सकते हो, एंड यस गाइज प्लीज मेक श्योर की सब्सक्राइब कर देना चैनल को, एंड अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।